एक छोटे से गांव में युवा माया ने कुम्हार बनने का सपना देखा। गरीबी के बावजूद उसने एक पौधा लगाया जो आशा का प्रतीक था। हर दिन उसने उसे पानी दिया और अपने सपने फुसफुसाते हुए बताए। पौधा पेड़ बन गया, जबकि माया ने अपने हाथों से बने मिट्टी के बर्तन बेचकर पैसे बचाए। अपनी बचत से उसने एक कुम्हार का चाक खरीदा और एक भट्टी बनाई। जब एक प्रसिद्ध कुम्हार ने उसके काम को देखा तो उसने पूछा, तुमने यह कैसे हासिल किया? माया मुस्कुराई। यह सब एक पौधे से शुरू हुआ। धैर्य और स्थिरता ने इसे कला में बदल दिया। गांव ने सीखा, सपनों को भी पौधों की तरह देखभाल चाहिए। धैर्य और प्रयास छोटे शुरुआतों को असाधारण बनाते हैं।